साधु जी, आप कहाँ पर हैं? आपका फोन की घंटी बहुत ही देर से बज रहा है। आप जल्द से जल्द फोन को रिसीव करें। साधु जी, प्लीज पिकअप द कॉल। किसी को जरूरी बात करना है आपसे। आप जल्द से जल्द फोन को रिसीव करें। साधु जी, आप कहाँ पर हैं? आप जल्द से जल्द फोन को रिसीव करें, वरना आपका फोन कट जाएगा। साधु जी, प्लीज पिकअप द कॉल।